और अच्छा आपको ये नेक्स्ट सीन का थोड़ा सा कंटेक्स्ट दे देता तो सुमन को हो गई थी थोड़ी सी सर्दी और उसको डॉक्टर ने ठीक करने के लिए एक ऐसी दवाई दी जिससे वो छींक के ठीक होगी। तो ये आया मजा, देखो छींकने वाला स्प्रे लगाते और जोर से और जोर से 2 1 3 2 1 बस हो गया, बस इसके आगे नहीं देख पाएंगे हम। पहले भी मोगर बेच दिया था, आपका मूंग बेचना। आप मोगर रिटर्न करने का है, मोगर रिटर्न करने का है तो वो हम यहाँ पे दे देंगे। वॉइस रिकॉर्डिंग बेच रहे दुकान वाले को वॉइस रिकॉर्डिंग बेच रहे हैं लोग। आपका मूंग बेचना है। लास्ट टाइम मोगर बेचा था, ये कौन बोले? चलो चलते हैं हमारे कंटेंट के पास। कंटेंट मेकअप कर रहा है। नजदीक भी बता रहा था मेरे। अगर हिल गया तो निकलता है क्या? पका मत तू। इसलिए हम जा रहे हैं। ओ हेलो। बिगड़ जाएगा ना यार। ठीक है, वैसे भी कौन सी अच्छी दिख रही है। ये देखो वीडियो शूट कराने के लिए क्या क्या करना पड़ता। हेलो भाई आए तो कुछ तो फायदा उठाऊं मैं। हाँ, रोना आ रहा है मेरे को। हेलो फ्रेंड्स, चाय पी लो, हम जा रहे हैं डॉक्टर के पास। मास्क लगा के क्योंकि मैं बीमार हूँ। आज हमारी इन्फ्लुएंसर सस्ती वाली बाजी ले रही है। मास्क तो नाक से गिर रहा है नीचे। सस्ती नहीं देगा, ठीक है, मैंने अच्छी भाजी दी है। अभी यहाँ पे गिर जाती ना तो मम्मी जो धुलाई कर दी थी ना। और ये आज की ताज़ा खबर, हमारे इन्फ्लुएंसर उड़ती हुई छिपकली की वीडियोस देखते हुए सुबह सुबह कुछ काम नहीं है, पूरे दिन पड़ी रहती है यहाँ पे और लोगों को लगता है ये बहुत सारे ब्लॉग्स बनाती है। ये देखो ऐसे ब्लॉग्स बनाते हैं। यार मैं ली रही हूँ। कोई पूछा? कोई नहीं पूछा। ओके बाय। पहले छोले के साथ में रोटी देते हैं, अभी व्लॉग के लिए पराठा चेंज कर दिया। ये कैसे लोग हैं देख। पराठा खाता नहीं तो क्या करना? हाँ, मैं पराठा खाता नहीं तो ब्लॉग के लिए चेंज क्यों करते? मेरे को रोटी खाने देना शांति से। पराठा ज्यादा अच्छा लगता है, पर तुम जैसे लोगों के पास दिमाग नहीं है। दिमाग पूरी खाते हो तुम लोग, नहीं खाता। इधर देख, वापस हो गया तेरा। देखो पापा उधर आरती कर रहे हैं और ये भजन बजा रही है इधर। बंटू क्या तू इधर आयम के बर्थडे पे शादी फिक्स कर रहा है? देखो लाइफस्टाइल डायरी, इसकी डायरी बंद हो गई अभी। क्या कर रही है तू? सूप बना रही। कौन सा सूप बनाई? मिक्स वेजिटेबल। मिक्स वेजिटेबल। वेजिटेबल तो एक भी नहीं दिख रहा उसके अंदर। वेजिटेबल बनाई। मिक्स वेजिटेबल तो मिक्सर में गया ना। अच्छा, मिक्सर में गया इसलिए दिख रहा नहीं है क्या? ओहो, सूप में से भाप तो बहुत बढ़िया निकल रही है। वेजिटेबल नहीं दिख रहा। मेरे को बुलाया किचन में कि सुमन के लिए सूप लेके जा, फिर खुद लेके चली गई। देख आपने एक मस्त चीज़ दिखा था जो मम्मी बना के लेके। सोचिए सूप का नाम क्या है? मम्मी ने इसका नाम क्या दिया है? मोरंगा का सूप। नहीं, मिक्स वेजिटेबल। वेजिटेबल एक भी नहीं दिखाई दे रही। मैडम शेफ को बुलाइए। ये बहुत स्ट्रॉन्ग है ना। कम करो क्या? तोड़ दिया। तोड़ दिया? नहीं।